सभी लोगों का स्वागत है और आज नई श्रृंखला के साथ मैं आपको मोबाइल बनाना सिखाऊंगा। तो आज हमारा टॉपिक है मोबाइल डेट सोल्यूशन। अगर हमारे पास कोई मोबाइल आ जाता है डेट, तो उसे हम कैसे बनाते हैं। अधिकतर गांव में देखा होगा आप लोगों ने, बिजली ना आने की वजह से हमारा जो बैटरी होता है वो डिस्चार्ज हो जाता है और हम लोगों को लगता है कि हमारा मोबाइल ऑन नहीं हो रहा है। उस कंडीशन में हमें करना क्या होगा कि जब हमारे पास कोई कस्टमर ऐसा आता है तो डायरेक्ट हमको मोबाइल खोलना नहीं है, स्टेप बाय स्टेप हमें चेक करना है। तो वो स्टेप आज हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले क्या है कि जब हमारे पास कोई मोबाइल आता है तो सबसे पहले हम क्या चेक करते हैं, चेक मोबाइल बैटरी। तो सबसे पहले हम चेक मोबाइल बैटरी करेंगे, वो भी किससे, मल्टीमीटर से। आप सभी लोगों को दिखाई दे रहा है ये एक मल्टीमीटर है और इसको कैसे चेक करना है बैटरी को। तो आप अपने फोन की बैटरी को 20 वोल्ट पे चेक करेंगे डीसी सेक्शन में जाके। डीसी सेक्शन में जब आप जाएंगे तो जो बैटरी का वोल्टेज होगा वो भी मैं आपको बता दूं कितना होना चाहिए। जैसा कि मैं बता रहा हूँ आपको कि बैटरी का जो वोल्टेज होना चाहिए 3.7 से लेके 4.2 के बीच होनी चाहिए। अगर हमारा बैटरी बैकअप 3.7 से 4.2 है तो हमारी बैटरी चार्ज है। अगर हमारा वोल्टेज इससे कम आ रहा है तो हमें क्या करना होगा, बैटरी को चार्ज करना होगा। उसके बाद ये स्टेप होने के बाद हम दूसरे स्टेप की तरफ जाते हैं। दूसरा स्टेप हमारा है कि चेक बैटरी कनेक्टर। कभी कभी क्या होता है कि हमारे कनेक्टर में कभी कभी टूटा होता है या हिला होता है, अपनी जगह से हिल जाता है, तो हमें करना क्या है, उसे हम रिप्लेस करेंगे। यानी कि हम एक नया कनेक्टर को लगाएंगे और पुनः उसको चालू कर देंगे। अगर फिर भी हमारा फोन ऑन नहीं हो रहा है कि हमारा जो मोबाइल है वो ऑन नहीं हो रहा है, उस कंडीशन में हम तीसरी बार जाएंगे, तीसरे स्टेप पे, और चेक करेंगे चेक बैटरी कार्बन। कभी कभी क्या होता है कि हमारा जो कनेक्टर होता है उस पर कार्बन आ जाता है, जिससे बैटरी जो होती है वो कनेक्टर के बीच में सही ढंग से नहीं हो पाती है, नहीं लग पाती, जिस वजह से हमारा फोन ऑन नहीं होता है। तो आईपीएस होता है, एक आईपी होता है, आइसोप्रोपाइल अल्कोहल, हम उसको थिनर भी बोलते हैं। उससे हम अपने कनेक्टर को साफ करेंगे और साफ करने के बाद बैटरी को लगाएंगे तो हो सकता है कि हमारी बैटरी जो हमारा फोन है वो दोबारा से ऑन हो जाए। अगर इस कंडीशन में भी नहीं ऑन हो रहा है तब हम चौथे स्टेप की तरफ जाते हैं। चौथा स्टेप में हमारा मोबाइल शॉर्टिंग। कभी कभी हमारे फोन में शॉर्टिंग आ जाने की वजह से हमारा फोन ऑन नहीं होता है, ठीक है। तो और उस कंडीशन में क्या है कि हमें मल्टीमीटर में जाना है और बीप कंडीशन यानी कि बीप बजर मोड पे जाना है और वहां पे हमें चेक करना है अपना शॉर्टिंग। अगर हमारा वोल्टेज 300 से लेकर 600 तक आ रहा है तो हमारा फोन ऑन है, अच्छी कंडीशन में है। लेकिन अगर वोल्टेज 250 आ रहा है, 200 आ रहा है, तो हमारा क्या है, कहीं ना कहीं हमारा फोन शॉर्टिंग है। हमें उस शॉर्टिंग को पहचानना होगा और उस शॉर्टिंग को सॉल्व करके मोबाइल को ऑन करना होगा। अगर फिर भी नहीं आ रहा है तो लास्ट कंडीशन हमारी जो बचती है वो होता है सॉफ्टवेयर। कभी कभी सॉफ्टवेयर की खराबी की वजह से हमारा फोन नहीं ऑन होता है, तो हम अपने सॉफ्टवेयर को भी देखेंगे। लास्ट कंडीशन में सॉफ्टवेयर अगर सॉफ्टवेयर से हो जाता है तो हमारा फोन बन जाता है। तो आज की क्लास में आप लोगों ने डेड मोबाइल कैसे बनाया जाता है वो सारी चीजें सीखी है और मुझे उम्मीद है कि आप लोग इसको बनाना सीख जाएंगे। धन्यवाद।